पोर्चुलाकारिया अफ्रा या मिनी जेड के पौधों की अगर आप सुंदर से इस तरह से बोनसाई या कैनोपी डेवलप करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको 3 काम रेगुलर बेसिस पर करने होंगे। नंबर 1, इन पौधों को सनलाइट में प्लेस करना। सनलाइट में इनको प्लेस करना ज़रूरी रहता है, कम से कम भी ऐसी जगह पर प्लेस कीजिए जहां पर इनको हाफ डे सनलाइट मिले। नंबर 2 जो काम रहता है वो ये कि इनकी जो भी ऊपर की साइड में ब्रांचेस निकल कर आती हैं उनको साथ के साथ कट करते रहिए या फिर पिंच कर दीजिए। इनकी टिप साइड को इस तरह से जो है वो पिंच कर दीजिए। और नंबर 3, इनको नाइट्रोजन रिच फर्टिलाइज़र फीड करना। मंथली एक बार इनको कोई भी अच्छा नाइट्रोजन रिच फर्टिलाइज़र जो है वो फीड कीजिएगा।